वेलकम दोस्तों, आपको वे टू विन में आप सभी का स्वागत है। और आप देख रहे हैं आज एक ऐसा एप्लीकेशन लाए हैं कि आपकी बहुत ही बिल्डअप कर देगी टाइपिंग मास्टर। टाइपिंग मास्टर एक ऐसा टाइपिंग है कि आपको आपकी टाइपिंग को इतना मतलब वो ग्रो करेगी कि कुछ कहने की बात नहीं है दोस्तों। मैं भी इससे सीख रहा हूँ, तो देख रहे हैं आप। फर्स्ट में आपको यही करना है, टाइपिंग मास्टर 10 आपको एप्लीकेशन है, ये जाके अपना गूगल पे कीजिएगा और वो आ जाएगा। तो इसमें देखिए दोस्तों, अपना नाम लिखना है। पहले नाम लिखने के बाद जैसे ही इंटर करेंगे, यहाँ से मेरा है कोर्स चालू हो जाता है। कोर्स चालू होते होते ही आपका ये 12 करना है। उसके बाद बहुत सारा इसमें कोर्स है दोस्तों, आपको कंटिन्यू कोई भी गाइडलाइंस का ज़रूरत नहीं है। इसमें सारा चीज़ दिया गया है। जैसे स्टडिंग में जाएंगे तो ये मिलेगा टाइपिंग मीटर। ये मीटर एक ऐसा है, जब आप पूरा सीख जाइएगा तो अपना कोई भी अखबार या पेपर या किसी से आप टाइपिंग कीजिएगा तो ये आपका स्पीड बताएगा। जैसे एक बाइक में लगा रहता है, वही स्पीड है। स्पीड बताने वाला है, टाइपिंग स्पीड आपका टुडे क्या रहा है, कितना वर्क किया, कितना टाइमिंग में, कितना केबीपीएस और डिफिकल्ट कितना रहा। ठीक है, आगे की बात कर लेते हैं। तो ये कस्टम रिव्यू है। इसमें आप डिफिकल्ट की कौन सा है आपका ये बताया जाएगा। स्टडी की मतलब आपको कौन सा सीखना चाहिए ये बताया जाएगा। और यहाँ पे एक्सरसाइज टाइपिंग है। आप देखिए यहाँ पे 1 2 3 देके गया है, स्टार रिव्यू दिया गया है आपका। ऑल डिफिकल्ट की ये देखिए यहाँ पे दिखाया गया है, ये हमारा सब जो है डिफिकल्ट की है, अभी बताया गया है। टाइपिंग टेस्ट में आप कौन सी टेस्ट दे सकते हैं, ये सारा चीज़ आपको दिया गया है। ठीक है, ड्यूरेशन आपका कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, कंप्लीट टेस्ट होने के बाद यहाँ पे आपका ये है। इसमें मज़ेदार ये है कि इसमें गेमिंग भी है दोस्तों, बबल्स है, वर्ल्ड ट्रिप्स है और क्लाउड्स है, मतलब बादल सारा आप इसको खेल सकते हैं। और इसमें स्टिट्स ये भी है कि स्टेटिस ये है कि ग्रॉस स्पीड आपको केबीपीएस बताएगा, आपका एक्सीलेंट रहा, वेरी गुड रहा, ओके रहा। ये सारी मतलब नॉलेज, आपको कहीं जाना नहीं है, बहुत ही अच्छी की है। अगर आप कहीं सीख भी रहे हैं तो इससे आप अपना घर बैठे कर सकते हैं। अबाउट में आपके इसके बारे में दिया गया है, कौन सा वर्जन है, क्या नहीं है, यूज़र आईडी आपका क्या है। ठीक है, ये सारा दिया गया। तो फिलहाल अभी स्टडी पे हम लोग काम करेंगे। आपका लेसन स्टार्ट होता है 1 से 12 तक, और जब जैसे ही आप कंप्लीट कीजिएगा तो यहाँ पे लेसन 2 है। उसके बाद होम रो, अपर लो, लोअर लो, इतना मतलब नीचे अपना काम करना। होम लो रो जानते होंगे दोस्तों, ASD, FG और सेमी कॉलम LKJH है। ठीक है, तो मेरा बहुत ही बिना कोई गाइडलाइंस के मैं लॉकडाउन में सीखा हूँ। तो ये देखिए टाइपिंग, टच टाइपिंग बेसिस अब आपको बताया जा रहा है कि आपको कैसे टाइपिंग करना है। ठीक है, तो यहाँ पे कौन कौन सी उंगली रहेंगी। अब देखिए नेक्स्ट करेंगे तो ये बता रहा है ASD, FG में कौन सी फिंगर रहेगी, सेमीकोलन LKJH में, तो ये सारी बता रही है। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे तो इसमें बताया गया है कि आपको कैसे से इसको करना है। देखिए ईच की इज द फेरेस्ट प्रेस्ड बाय द फिंगर ऑन द होम रो इज द कॉलेस्ट। आपको कैसे क्या रखना है वो भी बताया जा रहा है। सब इंस्ट्रक्शन है, आप पढ़ सकते हैं और बेहतरीन है, बहुत अच्छा है। रेडी टू स्टार्ट, आप रेडी आप टाइपिंग करने के लिए स्टार्ट हैं। अब जैसे ही क्लिक कीजिएगा लेसन 2 पे आ गए, और उसके बाद आने के बाद न्यू होम रो की मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे लिखा इन दिस लेसन यू विल लर्न द होम रो। अब ASD एंड सेमिकोलम LKJ। ठीक है, पहले ये करना है, और कौन सी आप मतलब कौन कौन सी फिंगर आप इस पे रखेंगे वो भी बताया गया है। ठीक है दोस्तों, तो बहुत ही सुंदर और लाजवाब ये ऐप है। उसके बाद आप देखिए स्टार्टिंग फॉर द लिटिल फिंगर प्लेस योर लाइफ हैंड फिंगर्स ऑन ASD, FG। इस पर भी आप बता सकते हैं कि लेफ्ट हैंड फिंगर कहाँ रहेगी और राइट कहाँ रहेगी, ये सारा चीज़ बताया गया है। ठीक है, के बाद दोस्तों आपका राइट फिंगर कहाँ रहेगी ये सारा चीज़ बताया गया है। उसके बाद लेफ्ट, उसके बाद बोल रहा है कि आपका थंब जो है, मतलब राइट साइड का जो थंब है वो आपका सिर्फ स्पेस पे रहेगा। ठीक है, स्पेस बार पे रहेगा। तो बहुत ही सुंदर है। और देखिए फिर से इंस्ट्रक्शन दिया गया है, और जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो वो एक लिटिल फिंगर बता रहे हैं कि A पे रखना है। ठीक है, तो इसी तरह का दिया गया इंस्ट्रक्शन, और उसके बाद आपकी टाइपिंग स्टार्ट हो जाती है। और देखिए दोस्तों, आपका टाइपिंग जो है स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे गलत अगर आपकी दिवाइए मतलब प्रेस कीजिएगा तो आप जो है आपका वहाँ पे बता जाएगा कि आपका गलत है। ठीक है, तो इससे आप जो है आराम से सीख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बिना कोई गाइडलाइंस के आपका आप खुद यहाँ पे आपका टाइमिंग चल रहा है, यहाँ पे आपका वो इंक्रीज होगा, और आपको कौन सा की रखना है वो भी बताया जा रहा है। इसी तरह आप जब जाइएगा तो आपका इतना मिनट में कितना
ग्रोथ स्पीड रहा, कितना एक्यूरेसी रहा, नेट स्पीड क्या रहा, ये सारा आपको धीरे धीरे बिल्डअप करवाएगा। तो बहुत ही मज़ेदार ऐप है, आप इसे कर सकते हैं। और आगे की बात करें तो इसी तरह की लेसन आपकी जो है 10 है, 12 है, उसके बाद नेक्स्ट है कि कंप्लीट करने के बाद आप नेक्स्ट पे जा सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे लेसन 2 भी है, ठीक है। और आप जैसे ही इसको नेक्स्ट कीजिएगा, कंप्लीट हो गया, तो फिर ये बताएगा गो टू मेन्यू, मेन मेन्यू में जाइएगा, आप वो सेलेक्ट कीजिएगा, आपका ये हो गया। अब ये फोकस करना है इस फिंगर पे, तो इस पे जैसे ही आइएगा, फिर ये मतलब आपका जो है बताएगा। और इसमें थोड़ा स्पीड रहता है, 94 रहता है, ठीक है दोस्तों। तो और इसमें 4 रहता है, टाइमिंग भी घट जाता है, तो आपको बहुत अच्छी से प्रैक्टिस करवाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह आपको अगर अच्छा लगा है तो आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं अपने पीसी में। और तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, आदाब। इसी तरह मेरे साथ बने रहें, लाइक सब्सक्राइब करते रहें। जय हिंद।